तो चाहे ठंडी हो या गर्मी का सीजन, मेरी एड़ियाँ इतना ज़्यादा फटती थी और मैंने बहुत कुछ लगा के ट्राई किया, क्रैक क्रीम वगैरह, तो थोड़ा सा सही हो जाती थी पर एकदम चिकनी नहीं होती थी। तो किया क्या, मैंने यहाँ पर मैंने लिया तेल सरसों का, थोड़ा सा खूब बढ़िया गरम किया। उसके बाद 1 चम्मच वैसलीन, थोड़ी सी कैंडल मोमबत्ती डाली, 1 चम्मच इसमें ग्लिसरीन डाला और थोड़ा सा इसमें डालना है आपको फिटकिरी। ये पीस कर पाउडर बनाकर मैंने रखा है, बहुत ही काम की चीज़ है। इसको मिलाकर आप बढ़िया सा इसको 10 मिनट के लिए फ्रीजर में रखेंगे तो ये बढ़िया सी जम जाएगी। और रोज रात में एड़ियों को पहले साफ करना है, उसके बाद रोज ही लगाना है इसे। 1 हफ्ते में आपकी एड़ियाँ एकदम साफ चिकनी सुंदर हो जाएंगी।